और एक वीडियो में आप लोग का स्वागत है। सुबह सुबह मैं जा रहा हूँ काम पे जाने के बाद यहाँ पे ये दुकान का शटर खोल नहीं रहा था, भीतर से लॉक था, मुझे पता नहीं था। तो मैं पीछे से जाके खोल के फिर मैं रिटर्न आ रहा हूँ। आने के बाद थोड़ी देर के बाद ये मौसम इतना बकवास किया है ना, क्या बोलूँ, लग रहा है बारिश में एकदम डुबा देगा। फिर मैं कॉलेज के लिए जाता हूँ शाम को, तो ये बारिश हो रहा था, बारिश में बस के भीतर से जा रहा हूँ। कब तक पहुँचूँगा भगवान जाने। फिर थोड़ा देर के बाद मेट्रो से जा रहा हूँ घर। कॉलेज का काम हो गया, फिर ट्रेन पकड़ के भीड़ में, छोड़ो हटाओ।